एक नया मेहमान आया है हम लोग का बहन का घर से, पर्शियन कैट विक्की। हाँ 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 हाँ। अरे हाँ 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 विक्की। देखो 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 देखो। हाँ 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 हाँ। उसको ठंडा हो रहा था उसको ठंडा रहता अरे उसका नीचे नहीं आ जाए। हाँ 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 हाँ। अरे हाँ हाँ ओ क्या टायर्ड हो गए विक्की। हाँ ले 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 मिक्कू बुढ़ा। ये मिक्कू क्या रोता है गए। हाँ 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 हाँ। क्या स्टाइल है क्यों। रोता है। देखो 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 कैसा रोना आता है। बाप रे आंसू कह रहे। इसको मेरे बच्चे लोग डरा दिए इसलिए रो रहा है। देखो आंख से आंसू कैसे निकल रहा है उसका। ओहो चलो चल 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 हाथी चल।